हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करना सारे दोस्त ठीक हो सन। अज तो नवा नज़ारा दिखने पे हैं बकरियां का। ये इन्हें दे घाह वगैरह काउंट दी जगह था। कुछ बकरियां इस साइड पे बैठन चिटकी लगाइया पान। तो देख सकते हो बहुत ही खूबसूरत नज़ारा इन्हें का। कुछ इस साइड पे पान बाकी सही साइड पे देख सकते हो दो गई भी बिजा पान। इन्हें खूबसूरत माहौल इन्हें निज़ाम इतों ये टाइम धुप लग पान। तो देख सकते हो बादल थोड़े थोड़े तो बदन बाकी मौसम ठीक है, ज़बरदस्त है। ठंडी हवा भी खुली खड़ी है। बाकी उस साइड तो देख सकते हो तो पंछी का निज़ाम बहुत खूबसूरत निज़ाम है। तो उम्मीद करना ये वीडियो तो ज़रूर पसंद आ सी। वीडियो पसंद आने की सूरत वीडियो को लाइक कर सो, शेयर कर सो, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सो। मिलते हैं अगली वीडियो।